हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके चेस्ट में बहुत ज़्यादा घरघराहट की आवाज़ आ रही हो, चेस्ट में बहुत दर्द हो रहा हो और कफ बहुत ज़्यादा बना हो, तो इसके लिए सबसे अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन एंटिम टार्ट 30 है। और एंटिम टार्ट 30 को आपको सुबह दोपहर शाम दो दो बूंद लेनी है। इससे आपकी जो घरघराहट है और कफ जो निकल नहीं रहा है, दर्द बना हुआ है, ये बहुत आराम होगा। आपका कफ भी निकलना शुरू हो जाएगा। इसे आपको कम से कम 10 से 15 दिन लेना है। अगर आपको आराम लगता है तो आप इसे कंटिन्यू 1 मंथ तक करें, आपका कफ बिल्कुल ठीक हो जाएगा।